खांसी श्वसन तंत्र के रोग में यह सबसे अधिक पाया जाने वाला लक्षण है। खांसी श्वसन में इरिटेशन होने या उसमें से रोग होने से होता है, या अपने आप कोई रोग नहीं होता है, के कई कारण हो सकते हैं। गले में वायरस, शोथ, मौसम के बदलाव या सर्दी ठंड लगना, क्षय रोग, दमा, निमोनिया आदि के कारण खांसी हो सकती है। खांसी के प्रकार: सूखी खांसी, इसमें बलगम नहीं निकलता है, बार बार थोड़े समय में के लिए खांसी आती रहती है और छाती, गले में, सिर में दर्द रहता है। सूखी खांसी में छाती और गले और सिर में दर्द रहता है। बलगम वाली खांसी, इसमें खांसी आने पर साथ में बलगम निकलता है, इसे ब्रोंकाइटिस कहते हैं। रोगी की छाती में दर्द नहीं होता है, पर सिर भारी रहता है। इसके चिकित्सा के लिए कोई लॉजेंस चूसने के लिए दिए जाते हैं, हॉल्स चॉकलेट या विक्स आदि चॉकलेट दिए जाते हैं। पीने के लिए हल्का गर्म पानी की सलाह देती है। कमरे में विश्राम करना चाहिए, धूम्रपान जो करता है उसको मत छोड़ देना चाहिए। नमक के पानी या डिस्प्रिन की गोली को गर्म पानी में डालकर गरारा करना चाहिए या पौष्टिक आहार करना चाहिए। टैबलेट थास्ट क्यू या टूसिन DMR या होनिटा सिरप का उपयोग कर